नाजरीन, पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं है। ऐसे ही एक हमारे साथ आज एक बच्चा मौजूद है जिसका ताल्लुक जड़ांवाला के इलाका जजवाला से है। मोहम्मद ज़ीशान है ये और इनकी उम्र 12 साल है। टैलेंट इनमें ये है कि ये मोहम्मद ज़ीशान जो है वो मुख्तलिफ परिंदों की आवाज़ें निकालते हैं। चिड़िया हो, शारक हो, तीतर, बटेर समेत दीगर जितने भी जानवर हैं तमाम की आवाज़ें निकालना है इनके बाएं हाथ का खेल है। हम इनसे बात करेंगे। मुझे बताइएगा कि ये सब आपने सीखा कैसे है? मैंने एक बार मारी, मुझे मारनी आई। अच्छा, मैंने मारी, फिर मुझे मारनी आ गई। अच्छा, तो बटेर की आवाज़ निकाल के दिखाएं ज़रा। तो तीतर की दिखाएं ज़रा निकाल के। और कोयल की भी सुना दें अब। इसके अलावा कोई सीटी मार लेते हो ज़्यादा आवाज़ में आप। वाह वाह वाह, क्या बात है। तो पढ़ते नहीं हैं आप? स्कूल नहीं जाते? नहीं। कौन सी क्लास से छोड़ा है स्कूल? 6वीं में। 6वीं क्लास से स्कूल छोड़ा है। तो पढ़ने को दिल नहीं करता आपका? नहीं। तो काम क्या करते हैं अब? मारते। हम आम पे काम करते हैं। और 6ठी क्लास से इन्होंने स्कूल भी छोड़ दिया है। और इस बच्चे का टैलेंट आपने देखा है कि मुख्तलिफ परिंदों की आवाज़ें निकालते हैं, जबकि ये बहुत ही एक मुश्किल काम है जिसको एक छोटा सा बच्चा 12 साल का इतनी महारत के साथ करता है। यकीनन ये एक टैलेंट है और ये जड़ांवाला का एक एजाज़ भी है। जी।